Welcome to all of you in online video classes. Student, this is the second video related to class 12 entrepreneurship chapter number 2, that is chapter number 4, that is enterprise growth strategies. In student, in the previous video we have learned about the definition of internal expansion, external expansion. We have learned about the definition of franchising, franchising agreement, who is the franchisor and who is the franchisee. And we have learned about the main ingredients of franchisee agreement in the previous video. Now, student, we are moving the next topic, that is related to the various types of franchising. That means how many types a business can do involve in franchising agreement. First of all, before going to the types of franchising, now we are see here that various big brands make head towards for franchising. That means big brands है, जो big brands available है वो भी franchising को एक best option समझते हैं. Franchising उनके लिए भी एक fruitful option रहा है. तो यहाँ पे हम देखेंगे, first one is Dabur. Dabur is basically related to Dabur Amla, Dabur Chyawanprash. So basically Dabur is not the first big established brand that has taken up franchising for expansion. There are various other corporate houses in that have been into franchising for quite some time now, and we have marked their presence not just pan India but also global. यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स गिवन है जो बिजनेसेस जिन्होंने फ्रेंचाइजी की थी. सेकंड वन है रेमंड लिमिटेड. रेमंड आप सब जानते हैं, फैमिलियर है, शूटिंग एंड शर्टिंग से रिलेटेड है बेसिकली. तो रेमंड लिमिटेड कंपनी स्टार्टेड इन 1925 एज ए वूलन एंड रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री, हैज अचीव्ड फिनोमेनल सक्सेस विद मोर देन 500 स्टोर्स. तो आप देखेंगे कि एक कंपनी है लेकिन उसके जो एक बिजनेस है और उसके स्टोर्स 500 से ज्यादा स्टोर्स है. तो ये एक पर्सन के लिए पॉसिबल है इतने स्टोर्स ओपन करना? नहीं. तो इस केस में जो सबसे सुटेबल ऑप्शन है वो है फ्रेंचाइजी. फ्रेंचाइजी में हम क्या करते हैं, उनको एक पर्टिकुलर हमारा जो बिजनेस कॉन्सेप्ट है, बिजनेस आइडिया है वो प्रोवाइड करते हैं, जिसके अकॉर्डिंग वो हमारे जैसा सिमिलर बिजनेस ऑपरेट करते हैं और उसके बदले में हमें फी प्रोवाइड करते हैं, दैट इज रॉयल्टी. तो यहाँ पे बताया गया है रेमंड लिमिटेड कंपनी स्टार्टेड इन 1925 एज ए वूलन एंड रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री, हैज अचीव फिनोमेनल सक्सेस विद मोर देन 500 स्टोर्स. As Anirudh Deshmukh, president of Raymond Limited, says, Raymond can be called the absolute leaders in the fabric industry as consumer had faith on us for the last 50 years and still we are growing stronger. We basically opted for franchisee model for expanding in smaller towns as these are not affected by recession and the franchise stores can be driven by local entrepreneurs who are aware of the preferences of the local customers. So basically ये जो रेमंड्स है किनको प्रोवाइड कर रहा है, जो फ्रेंचाइजी है उसके बिजनेस की लोकल एंटरप्रेन्योर्स को, who are aware of the preferences of the local customers. तो हमने देखा फर्स्ट एग्जाम्पल था डाबर. तो जो कंज्यूमर, डाबर इज बेसिकली रिलेटेड टू कंज्यूमर प्रोडक्ट. यहाँ पे हमने देखा है रेमंड लिमिटेड, तो बेसिकली इट इज रिलेटेड टू क्लोथ मटीरियल, क्लोथ आइटम. एंड नेक्स्ट वन इज NIIT, इट्स ए इंस्टीट्यूट. तो हम देखेंगे कि फ्रेंचाइजी हर फॉर्म में से पॉसिबल है. तो यहाँ पे NIIT के बारे में बताया गया है. NIIT वेल नोन नेम इन द IT एजुकेशन इंडस्ट्री, हैज ए फ्रेंचाइजिंग नेटवर्क ऑफ मोर देन 12,500 सेंटर्स स्प्रेड ओवर इन मोर देन 40 कंट्रीज वर्ल्ड वाइड अपार्ट फ्रॉम इंडिया. As per G. Raghavan, President, Global Learning Solution, NIIT, a large part of this success has been possible due to our business partners who have been a crucial elements of our fabric. The business partner network not only helped NIIT expand its presence across India and reach the unreached, it also fueled the fire of entrepreneurship in the country.
यहाँ पे NIIT का एग्जाम्पल गिवन है. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज रिलेटेड टू JSW स्टील लिमिटेड. बेसिकली स्टील इंडस्ट्री है. तो JSW स्टील लिमिटेड द थर्ड लार्जेस्ट स्टील मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया ऑपरेट फ्रॉम 174 JSW शॉप आउटलेट्स दैट वर्क ऑन द फ्रेंचाइजी मॉडल. नाउ द कंपनी इज प्लानिंग टू टेक द काउंट ऑफ इट्स JSW शॉप आउटलेट्स टू 340 by 2011. Now next is example of Mahindra and Mahindra Limited. As a part of the Indian industrial conglomerate, Mahindra Group has taken the franchisee route to expand its 100% subsidiary Mahindra First Choice, a multi-brand car servicing company. The company is planning to take the count of its outlets to 450 in the next 4 years. The new outlet will be a mix of both company-owned and franchisee outlets. Can also refers to the case study of Satya Bhatra Dev. तो यहाँ पे हम ये देख रहे हैं हर फील्ड में फ्रेंचाइजी. ऐसा नहीं कि सिर्फ फूड प्रोडक्ट्स में पॉसिबल है या इंडस्ट्रीज में, जिस फील्ड में है ये प्रोडक्ट्स में पॉसिबल है, ये सर्विस के साथ पॉसिबल है. तो फ्रेंचाइजी हम किसी भी फॉर्म में स्टार्ट कर सकते हैं, किसी भी फॉर्म में, चाहे से वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो, चाहे से एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हो, चाहे से वो पैकेजिंग फूड्स हो, कोई भी प्रोडक्ट है, हम वहाँ पे उसकी फ्रेंचाइजी स्टार्ट कर सकते हैं. और फ्रेंचाइजी के थ्रू हम हमारे बिजनेस को क्या कर सकते हैं, एक्सपैंड कर सकते हैं, मोर प्रॉफिट टर्न कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ फ्रेंचाइजिंग. इज इट क्लियर? नाउ स्टूडेंट वी आर मूविंग द वेरियस टाइप ऑफ फ्रेंचाइजिंग. अभी हमने देखा कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशन या इंडस्ट्रीज या कंपनी सब में फ्रेंचाइजी पॉसिबल है. अब हम देख रहे हैं वेरियस टाइप ऑफ फ्रेंचाइजिंग. दैट मीन्स फ्रेंचाइजी और जो फ्रेंचाइजर और फ्रेंचाइजी के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है वो कौन कौन से बिजनेसेस के लिए हो सकता है, किस किस टाइप के फ्रेंचाइजिंग यहाँ पे हो सकती है. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, तो बेसिकली हम यहाँ पे देखेंगे कि ये 4 types की फ्रेंचाइजी है. टाइप ऑफ फ्रेंचाइजिंग में 4 type के फ्रेंचाइजिंग अवेलेबल है. फर्स्ट वन इज प्रोडक्ट फ्रेंचाइजी बिजनेस अपॉर्चुनिटी. नाम क्या है? प्रोडक्ट फ्रेंचाइजी बिजनेस अपॉर्चुनिटी. दैट मीन्स यहाँ पे जो फ्रेंचाइजी मिलेगी वो क्या है, प्रोडक्ट की. दैट मीन्स उनको मैन्युफैक्चर कोई और करेगा, कंपनी करेगी, लेकिन जो उनको सेल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसी फ्रेंचाइजी को जो प्रोवाइड की जाएगी, और वो उस जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके बिहाफ पे उस कंपनी के प्रोडक्ट्स को क्या करेगा, सेल करेगा. दैट मीन्स मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है एक ही जगह से हो, लेकिन उनके आउटलेट डिफरेंट डिफरेंट फ्रेंचाइजिंग जो ओपन करके वो हो सकता है इंडिया वर्ल्ड वहां पे अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर सके. इज इट क्लियर? तो फर्स्ट वन जैसे नाम से क्लियर है, प्रोडक्ट फ्रेंचाइजी बिजनेस अपॉर्चुनिटी. दैट मीन्स इट इज रिलेटेड टू product. Is it clear? I am reading it here. Manufacturer use the product franchisee to govern how a retailer distribute their product. The manufacturer grants a store owner the authority to distribute goods by the manufacturer and allow the owner to use the name and trademark owned by the manufacturer. जो मैन्युफैक्चरिंग का ट्रेडमार्क है और नेम है वो जो रिटेलर है वो क्या कर सकता है, यूज कर सकता है. इज इट क्लियर? तो दैट मीन्स यहाँ पे क्या हो रहा है, मैन्युफैक्चरर है, उसके प्रोडक्ट है, सेल कौन कर रहा है, रिटेलर या वेरियस फ्रेंचाइजी उसको सेल कर रही है और डिफरेंट डिफरेंट उसके आउटलेट्स ओपन कर रहे हैं. तो उसका बिजनेस क्या हो रहा है, एक्सपैंड हो रहा है. एक मैन्युफैक्चरर का बिजनेस क्या हो रहा है, एक्सपैंड हो रहा है, और उसके बदले में उसको क्या मिल रहा है, ए फी, दैट इज रॉयल्टी. तो फ्रेंचाइजर को क्या रिसीव हो रही है, रॉयल्टी. फ्रेंचाइजी को क्या मिल रहा है, एक जो सेटअप बिजनेस है वो मिल रहा है, वो उसके प्रोडक्ट सेल कर रहा है. यदि वो खुद का स्टार्ट करता है तो उसको कंप्लीट मैन्युफैक्चरिंग उसे खुद को करनी पड़ती, उसे खुद को मशीन सेटअप परचेज करनी पड़ती, एक बिल्डिंग परचेज करनी पड़ती, फैक्ट्री सेटअप करनी पड़ती, एंड देन आफ्टर ही विल मैन्युफैक्चर हिज ओन प्रोडक्ट. तो ये वो इन सब चीजों से बच गया है. तो दोनों जो फ्रेंचाइजिंग है ये सिचुएशन फ्रेंचाइजर और फ्रेंचाइजी बोथ के लिए क्या है, फ्रूटफुल सिचुएशन है. इज इट क्लियर? तो ये कंप्लीट पैरा इसकी डेफिनेशन को इंडिकेट करता है और ये कंप्लीट पैरा ही आपको नोट डाउन करना है.
द स्टोर ओनर मस्ट पे ए फी और परचेज ए मिनिमम इन्वेंट्री ऑफ स्टॉक इन रिटर्न फॉर दीज राइट्स. सम टायर स्टोर्स आर गुड एग्जाम्पल ऑफ दीज टाइप ऑफ फ्रेंचाइजी. Is it clear? Next one is manufacturing franchise opportunity. नाम क्या है? Manufacturing. तो that means इसमें जो franchising agreement होगा वो किसका होगा? Manufacturer करने का manufacture करने का franchisee होगी. आप देखेंगे कि बहुत सारी companies हैं. एग्जाम्पल अपन कोल्ड ड्रिंक कोका कोला का लेते हैं एग्जाम्पल. तो कोका कोला फॉरेन कंपनी है लेकिन उसके प्रोडक्ट इंडिया में सेल होते हैं. तो अब ऐसा तो नहीं है कि वो शिप के अंदर शिप के थ्रू फॉरेन कंपनी से जो वहां की कंपनी है उसके थ्रू इंडिया में पहले सप्लाई होते हैं एंड देन इंडिया में आते हैं एंड देन आफ्टर वो इंडिया के मार्केट में सेल होते हैं. ऐसा करने से क्या होगा? प्रोडक्ट की प्राइसेस बहुत ज्यादा हो जाएगी तो कस्टमर परचेज करना भी कम प्रेफर करेंगे और जो कंपनी को प्रॉफिट होना चाहिए वो प्रॉफिट नहीं होगा. तो इस केस में क्या करती हैं वो फॉरेन कंपनीज लोकल कंपनीज के साथ फ्रेंचाइजिंग एग्रीमेंट कर लेती है जो बेसिकली ये सॉफ्ट ड्रिंक से रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है उन कंट्री कंपनीज के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है. तो अब क्या होता है जो लोकल कंपनीज है वो क्या करती है प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है और जो फॉरेन कंपनी है उसका ब्रांड नेम ट्रेडमार्क नेम यूज करके वो उसके प्रोडक्ट्स को क्या करती है सेल करती है. इज इट क्लियर? तो उससे क्या होगा जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके लिए बेनिफिशियल है कि उसको एक जो रेप्यूटेड ब्रांड है उसके प्रोडक्ट वो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं और उसके प्रोडक्ट की सेल भी इजीली होगी क्योंकि रेप्यूटेड है वो मार्केट में एस्टैब्लिश ब्रांड है. यदि वो खुद का प्रोडक्ट को सेल करता तो हो सकता है वो उस बिजनेस का कॉम्पिटिटर हो जाता और उतनी प्रोडक्ट की सेल नहीं हो पाती. तो बेसिकली प्रोडक्ट फ्रेंचाइजिंग तो रिलेटेड थी कि एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को बना लेती है एंड देन आफ्टर ही विल कॉन्ट्रैक्ट इट विल कॉन्ट्रैक्ट विद अनोदर पर्सन और अनोदर कंपनी. तो प्रोडक्ट फ्रेंचाइजी होती है. मैन्युफैक्चरिंग इज रिलेटेड टू द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ए पर्टिकुलर प्रोडक्ट. तो यहाँ पे these type of franchisee provide an organization with the right to manufacture a product to sell to the public using the franchisor name trademark. This type of franchise is found most often in the food and beverages industry. Most bottles of soft drink receive a franchisee from a company and must use its ingredients to produce bottles and distribute the soft drinks. Is it clear? तो यहाँ पे जो most bottles हैं soft drinks की examples given हैं तो उस case में ये वाल जो food है और food beverages related industries है उसके केस में ये वाली मैन्युफैक्चरिंग फ्रेंचाइजी सबसे सुटेबल रहती है क्योंकि जो फूड रिलेटेड प्रोडक्ट है उनकी पेरिशेबिलिटी भी बहुत जल्दी रहती है. नेचर पेरिशेबल नेचर के भी होते हैं बहुत सारे फूड प्रोडक्ट और यदि बाहर से परचेज करेंगे तो उनकी कॉस्ट भी बहुत इंक्रीज हो जाएगी और वो फिर इंक्रीज कॉस्ट के साथ में मार्केट में सेल करना डिफिकल्ट हो जाएगा. तो इस केस में वो क्या करते हैं मैन्युफैक्चरर कंपनी जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उससे कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं. वो अपने जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वहां पे प्रोडक्ट बनाती है और उन प्रोडक्ट्स को जो रेप्यूटेड कंपनी है फॉरेन कंपनी है उसके नेम लोगो ट्रेडमार्क वो उस प्रोडक्ट के लिए यूज किए जाते हैं. इज इट क्लियर? सेकेंड वन इज क्लियर. द थर्ड वन इज बिजनेस फ्रेंचाइज अपॉर्चुनिटी वेंचर. These ventures typically require that a business owner purchase and distribute the product for one specific company. That means ये क्या है? इसके अंदर हम देखेंगे business franchise opportunity ventures. इसके अंदर जो franchising होता है वो basically ये होता है कि एक यदि person है यदि एक पर्सन एक फ्रेंचाइजी लिए तो वो उसी से रिलेटेड उसी कंपनी के प्रोडक्ट्स को सेल करे. जैसे कि आप देखते होंगे जैसे ली लिवाइस एलन कूपर इन सब की फ्रेंचाइजी ली भी होती है. तो इस केस में क्या है वो उसी कंपनी के प्रोडक्ट्स को क्या करते हैं सेल करते हैं अपने फ्रेंचाइजी जो ऑफिस उन्होंने लिया हुआ होता है जो शॉप ली हुई होती है उसी में वो उनको सेल करते हैं
और उससे रिलेटेड ही प्रोडक्ट जो भी ऑफर कंपनी एप्लीकेबल करती है तो वो सारे ऑफर्स उस जगह उस कंपनी और उस शॉप में भी एप्लीकेबल होते हैं. तो दीज वेंचर्स टिपिकली रिक्वायर्ड दैट इज these ventures typically require that a business owner purchase and distribute the products for one specific company. The company must provide customers or account to the business owner, and in return the business owner pays fee or other consideration as compensation. Examples including vending machine routes and distributorship. Is it clear? तो यहाँ पे हमने देखा कि this venture typically required that a business owner purchase and distribute the product for one specific company. That means आपने यदि franchisee लिए तो आप वो जिस company के लिए तो आप whole and soul उसी company से related work करोगे, उसी company का work करोगे. The company must provide customers. कंपनी आपको कस्टमर्स प्रोवाइड करेगी और अकाउंट्स टू द बिजनेस ओनर. कंपनी प्रोवाइड करेगी आपको कस्टमर्स डिटेल और बिजनेस ओनर डिटेल्स, एंड इन रिटर्न द बिजनेस ओनर पे बिजनेस ओनर्स हैं जो वो पे करेंगे ए फी और अदर कंसिडरेशन एज कंपनसेशन. एग्जाम्पल इंक्लूड वेंडिंग मशीन रूट्स एंड डिस्ट्रीब्यूटरशिप. इज इट क्लियर? नेक्स्ट वन है बिजनेस फॉर्मेट फ्रेंचाइजी अपॉर्चुनिटी. यहाँ पे बोला गया दिस इज द मोस्ट पॉपुलर फॉर्म ऑफ फ्रेंचाइजिंग. इन दिस अप्रोच ए कंपनी प्रोवाइड ए बिजनेस ओनर विद ए प्रूवन मेथड फॉर ऑपरेटिंग ए बिजनेस यूजिंग द नेम एंड ट्रेडमार्क ऑफ द कंपनी. द कंपनी यूजली प्रोवाइड ए सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ असिस्टेंस टू द बिजनेस ओनर इन स्टार्टिंग एंड मैनेजिंग द कंपनी. द बिजनेस ओनर्स पे ए फी और रॉयल्टी इन रिटर्न. टिपिकली कंपनी ऑल्सो रिक्वायर द ओनर टू परचेज सप्लाईज फ्रॉम द कंपनी. तो बेसिकली हम देखेंगे बिजनेस फॉर्मेट फ्रेंचाइजी अपॉर्चुनिटी. आप देखेंगे कि आपके आसपास में बहुत सारे डॉल्फिन स्कूल्स है, तो यहाँ पे क्या होता है इस केस पे कि कंपनी अपना सिमिलर जैसे बिल्कुल सिमिलर बिजनेस चाहती है कि बिल्कुल सिमिलर हो, तो उसके लिए फ्रेंचाइजी करती है, इनिशियल सेटअप के लिए असिस्टेंस करती है उसको, और वो बिल्कुल कंप्लीट उसी बिजनेस का कंप्लीट न्यू पार्ट है. वो एक न्यू पार्ट बनाया जाता है, सेटअप किया जाता है, और उससे रिलेटेड जो बिल्कुल एक न्यू सेटअप किया जाता है, और उसके लिए जो फ्रेंचाइजर है वो हेल्प करता है उसके लिए, एंड देन आफ्टर वो उस बिजनेस को ऑनगोइंग करते हैं, स्टार्ट करते हैं, और उसी के बदले में जो फ्रेंचाइजी है वो क्या पे करेंगे, एक रिटर्न फी पे करेंगे, क्योंकि उन्होंने क्या किया है उसको बिजनेस स्टार्ट करने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस करी है, हेल्प करी है, और वो एग्जिस्टिंग जो फ्रेंचाइजिंग फ्रेंचाइजर है वो सिमिलर वो ही बिजनेस फॉलो कर रहा है, स्टार्ट कर रहा है, ऑपरेट कर रहा है, वो ही फॉर्मूला पॉलिसीज फॉलो कर रहा है जो कौन कर रहा है, फ्रेंचाइजर फॉलो कर रहा है. तो दिस इज द मोस्ट पॉपुलर फॉर्म ऑफ फ्रेंचाइजिंग. इन दिस अप्रोच ए कंपनी प्रोवाइड्स अ बिजनेस ओनर विद ए प्रूवन मेथड फॉर ऑपरेटिंग ए बिजनेस यूजिंग द नेम एंड ट्रेडमार्क ऑफ द कंपनी. द कंपनी यूजली प्रोवाइड्स अ सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ असिस्टेंस टू द बिजनेस ओनर इन स्टार्टिंग एंड मैनेजिंग इन द कंपनी. द बिजनेस ओनर पे ए फी और रॉयल्टी इन रिटर्न. Typically, company also require the owner to purchase supplies from the company. Is it clear? So these are the four type of franchising. Student, if you have any doubt, then please ask me in the live stream classes. And one more thing, you will find out the example of each type of franchising. You will find out the examples of existing business which fall in category, just like some business fall in business format franchise opportunity, some business falls in product franchise business opportunity. So you must find out the examples of related these franchising, and if you have any doubt then please ask me in live stream classes. Now student, we are moving the next topic, how franchising helps startups. Basically, what is startups? It is related to new business, new company.
सो हाउ फ्रेंचाइजिंग हेल्प्स स्टार्टअप्स की किस तरीके से हेल्प करती है, तो यहाँ पे हम देखेंगे फ्रेंचाइजिंग चेंज द वर्किंग ऑफ द स्टार्टअप बिकॉज ऑलरेडी द प्रोडक्ट कैरियर्स इन नेम इन द मार्केट ऑलरेडी विच इज द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट ऑफ द बिजनेस टू स्टैब्लिश. दैट मीन्स यदि आप कोई प्रोडक्ट बिल्कुल न्यू स्टार्ट कर रहे हो स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच, तो आप उसको ब्रांड मार्केट में स्टैब्लिश करना आपके लिए बहुत डिफिकल्ट होगा. आपको बहुत एफर्ट करना पड़ेगा उस मार्केट उस ब्रांड को सेटअप करने के लिए. बहुत सारी एडवर्टाइजिंग करनी पड़ेगी, बहुत सारे प्रमोशनल ऑफर्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे, बहुत तो कस्टमर सेटिस्फेक्शन करना पड़ेगा, कस्टमर्स की जो हिंड्रेंसेस है उन प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करके उनको सॉल्व करना पड़ेगा, एंड देन आफ्टर ग्रेजुअली यू विल एस्टैब्लिश योर ओन नेम. और फ्रेंचाइजिंग के केस में क्या होगा, एग्जिस्टिंग रेप्यूटेड बिजनेस का ब्रांड नेम आपको मिल रहा है, तो सबसे जो फर्स्ट डिफिकल्टी होती है पार्ट वो होता है प्रोडक्ट नेम एस्टैब्लिश करने की, तो वो आपको ऑलरेडी एस्टैब्लिश मिलेगा फ्रेंचाइजी के साथ. That is why the startups pay royalty to the franchisor. Is it clear? और यही reason है कि जो franchisors है उनको जो franchisee है वो royalty pay करते हैं. Royalty क्या होती है? Basically it is a fee that is paid by the franchisor, pay by the franchisee to franchisor. Is it clear? Since the startup offer an established product, that struggling time and money involved in the process स्टार्टअप सेव दैट. इज इट क्लियर? यदि कोई बिजनेस न्यू स्टार्ट कर रहे हैं तो बहुत सारा स्ट्रगल करना पड़ेगा. हो सकता है बिजनेस स्टार्ट भी कर रहे हैं और वो सक्सेसफुल भी नहीं हुआ, तो हो सकता है हमें बहुत सारे लॉसेस हो जाएं, तो हम विद द हेल्प ऑफ फ्रेंचाइजी इन सब चीजों से हम बच सकते हैं. इज इट क्लियर? सेकेंड थिंग, स्टार्टअप टेक अप ट्रेनिंग टू अंडरस्टैंड द प्रोडक्ट एंड फ्रेंचाइजर मेक फ्रेंचाइजी fully convergent with the product services that they have to offer. ऐसा नहीं है कि आपको direct franchising agreement मिला है और हाँ आपको आपको product sale करना start कर दो या service provide करना start कर दो. नहीं, वो आपको यदि service है particular तो आपको पहले training provide करेंगे, बिल्कुल आपको उस तरीके का business setup करवाएंगे और उसके according training provide करेंगे. जब वो fully satisfied हो जाएंगे then after आप क्या कर सकते हैं, आपके इंडिविजुअल बिजनेस स्टार्ट ऑपरेट कर सकते हैं. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट द सेल्समैन मस्ट नो हिज हर प्रोडक्ट. इन दिस केस स्टार्टअप्स आर द सेल्स पर्सन एंड फ्रेंचाइजर्स चार्ज ए फी फॉर दिस पर्पस. फ्रेंचाइजर मोटिव एट एवरी स्टेप पे एंड स्माइल दैट इज नॉट ए बैड बार्गेन. इज इट क्लियर? तो स्टार्टअप्स में क्या करते हैं, जो फ्रेंचाइजर्स है वो अपने सेल्समैन अपॉइंट करते हैं और जैसे न्यू अपॉइंटीज है न्यू एम्प्लॉयज है उनसे गाइड उनको देखते हैं किस तरीके से वो वर्क कर रहे हैं, एंड देन आफ्टर वो भी उसी अकॉर्डिंग क्या होते हैं चेंज होते हैं. तो आप देखेंगे कि इससे बिजनेस में जो यदि हमने न्यू स्टार्टअप किया तो उस केस में ये सब चीजों में हमें हो सकता है लॉसेज हो, तो यहाँ पे फ्रेंचाइजिंग के टाइम पे ये सिचुएशन नहीं रहेगी. थर्ड वन है द स्टार्टअप्स कैन ग्रो फास्ट विदाउट हैविंग टू इंक्रीज लेबर ऑपरेटिंग कॉस्ट एंड ब्लॉकिंग रनिंग एक्सपेंसेस बिकॉज नॉर्मली बायर्स स्ट्रेट वॉक अप टू देम. यहाँ पे बताया कि जो फ्रेंचाइजिंग है, यदि जो फ्रेंचाइजी हम स्टार्ट कर रहे हैं फ्रेंचाइजिंग, तो आप देखेंगे कि जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है लेबर है या जो हम बिल्कुल बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं बिल्कुल स्टार्टअप, तो ये सब सारे काम हमको फ्रेंचाइजर वो सारे काम कौन कर लेगा कर देगा फ्रेंचाइजर. तो हमारा जो फंड है इन्वेस्टमेंट जो फंड है वो हमारा कम होगा और हम जो उस जो फंड है या जो एक्सपेंसेस है उन सबसे हम क्या कर सकते हैं अपने आप को बचा सकते हैं सेव कर सकते हैं. स्टार्टअप्स कैन ग्रो फास्ट विदाउट हैविंग टू इंक्रीज लेबर ऑपरेटिंग कॉस्ट एंड ब्रोकिंग रनिंग एक्सपेंसेस बिकॉज नॉर्मली बायर्स स्ट्रेट वॉक अप टू देम. इज इट क्लियर? फोर्थ वन है इन प्रैक्टिकल फ्रेंचाइजीज वर्क फॉर द बेनिफिट ऑफ द फ्रेंचाइजर. इन अदर वर्ड्स दे टर्न अप 1+1=11. Both are all out open to help each other.
Franchisers' effort to boost their franchisees are always sincere, so there is no clash of interest. Because यहाँ पे क्या होता है, फ्रेंचाइजी है, वो भी जो फ्रेंचाइजर है उसी के बिजनेस के प्रोडक्ट्स को सेल कर रहा है, उसी के बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए ट्राई कर रहा है. तो जो फ्रेंचाइजर है वो भी सारे एफर्ट करेगा कि उसकी जो भी प्रॉब्लम्स है, उसको फ्रेंचाइजी की जो भी प्रॉब्लम्स है उस प्रॉब्लम्स को रिड्यूस करें, और दोनों एक ही कॉमन गोल के लिए ट्राई कर रहे हैं, मैक्सिमम सेल, मैक्सिमम प्रॉफिट. तो यहाँ पे क्लैशेस होने के चांसेस है वो ऑलमोस्ट नील हो जाते हैं, ऑलमोस्ट दोनों के जो चांसेस है वो नील हो जाते हैं. इज इट क्लियर? तो अभी तक हमने यहाँ पे देखा, अभी तक इस वीडियो में हमने देखा टाइप ऑफ फ्रेंचाइजिंग के बारे में हमने देखा है, और नेक्स्ट हम देखा था हाउ फ्रेंचाइजिंग हेल्प स्टार्टअप्स. नाउ स्टूडेंट वी आर मूविंग द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज एडवांटेजेस ऑफ फ्रेंचाइजिंग. फ्रेंचाइजी के क्या एडवांटेजेस है, फ्रेंचाइजिंग जो एग्रीमेंट होता है फ्रेंचाइजर और फ्रेंचाइजी के बीच में, तो क्या एडवांटेजेस है उसको हम यहाँ पे रीड करेंगे. तो हम यहाँ पे जो रीड करेंगे तो बेसिकली हम यहाँ पे एडवांटेजेस ऑफ द फ्रेंचाइजी भी देखेंगे और एडवांटेजेस ऑफ द फ्रेंचाइजर भी देखेंगे कि यदि फ्रेंचाइजिंग एग्रीमेंट होता है तो जो फ्रेंचाइजी है, दैट मीन्स जो एग्रीमेंट कर रहा है, जो उस बिजनेस को एक्सपैंड कर रहा है फ्रेंचाइजिंग, तो फ्रेंचाइजी को क्या बेनिफिट है, और जो फ्रेंचाइजर दैट मीन्स जो मेन एंटरप्रेन्योर है, ऑनर है उस बिजनेस से रिलेटेड, उसको क्या बेनिफिट है. तो हम इन दोनों फ्रेंचाइजी के बेनिफिट्स के बारे में भी, एडवांटेजेस के बारे में भी हम यहाँ पे स्टडी करेंगे, और फ्रेंचाइजर के एडवांटेजेस के बारे में भी हम यहाँ पे स्टडी करेंगे. फर्स्ट वन यहाँ पे है एडवांटेजेस ऑफ फ्रेंचाइजिंग में. वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट एडवांटेज ऑफ बाइंग ए फ्रेंचाइजी इज दैट द एंटरप्रेन्योर डज नॉट हैव टू इनकर ऑल द रिस्क एसोसिएटेड विद क्रिएटिंग ए न्यू बिजनेस. इज इट क्लियर? तो जो फ्रेंचाइजी है उसको जो न्यू बिजनेस से, स्टार्टअप से रिलेटेड सारी जो भी रिस्क है वो सब रिस्क नहीं बियर करनी होती है उसको, तो एक एग्जिस्टिंग जो वेल रेप्यूटेड बिजनेस है उसको एक्सपैंड करना है. तो जो स्टार्टअप से रिलेटेड रिस्क है वो रिड्यूस हो जाती है, कम होती है. टिपिकली द एरियाज दैट एंटरप्रेन्योर हैव प्रॉब्लम्स विद इन स्टार्टिंग ए न्यू वेंचर आर प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस. यहाँ पे बताया गया है कि किस किस प्रॉब्लम्स रहती है एक न्यू यदि हम स्टार्ट करेंगे तो. प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस, मैनेजमेंट एक्सपर्टीज, मीटिंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, नॉलेज ऑफ द मार्केट एंड ऑपरेटिंग एंड स्ट्रक्चरल कंट्रोल्स. इन फ्रेंचाइजिंग द रिस्क एसोसिएटेड विद ईच आर मिनिमाइज थ्रू द फ्रेंचाइजी रिलेशनशिप एज डिस्कस बिलो. फर्स्ट वन इज प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस. एडवांटेजेस टू द फ्रेंचाइजी, दैट मीन्स जो फ्रेंचाइजी ले रहा है उसको क्या क्या बेनिफिट है. प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस हमने ऑलरेडी यहाँ पे देख लिया कि जैसे सपोज कीजिए मैं किसी बिजनेस की फ्रेंचाइजी ले रही हूँ तो मैं लॉस मेकिंग बिजनेस की तो लूंगी नहीं, डेफिनेटली जो मोर रेप्यूटेड बिजनेस है उसी की फ्रेंचाइजी लूंगी. तो उसके प्रोडक्ट से हर कोई फैमिलियर होगा, उसके प्रोडक्ट के बारे में सब जानते होंगे, इजीली लोग उसके प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए रेडी रहेंगे. तो ये फर्स्ट बेनिफिट रहेगा, एडवांटेज टू द फ्रेंचाइजी, दैट इज प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस. द फ्रेंचाइजी यूजली एंटर्स इनटू अ बिजनेस दैट हैज एन एक्सेप्टेड नेम, प्रोडक्ट और सर्विस. The franchisee usually enters into a business that has an accepted name, product or service. Is it clear? Example, in the case of Subway, any person buying a franchisee will be using the Subway name, which is well known and established throughout the United States. Is it clear? The franchisee does not have to spend resources trying to establish the credibility of the business. That credibility already exists based on the years of the franchisee has existed. So that means जो credibility है उस business, उस product से related, वो उस entrepreneur को अभी start करने की जरूरत नहीं है. वो जब से business start है तब से उसकी जो business की credibility है वो तब से set up है, start है.
नेक्स्ट हम देखते हैं मैनेजमेंट एक्सपर्टीज. मैनेजमेंट एक्सपर्टीज दैट मीन्स हम यदि कोई बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो धीरे धीरे उसकी उसको धीरे धीरे उसमें वर्क करके, धीरे धीरे उसमें जो वर्क है उसको करके हम एक्सपर्टीज एक्वायर करेंगे. लेकिन इस केस में क्या होगा, फ्रेंचाइजिंग के केस में जो मैनेजमेंट एक्सपर्टीज है वो हमको रिसीव होगी. किस तरीके से होगी? अनदर इम्पोर्टेंट एडवांटेजेस टू द फ्रेंचाइजीज द मैनेजरियल असिस्टेंस प्रोवाइडेड बाय द फ्रेंचाइजर. तो जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है, जो फ्रेंचाइजर बिजनेस है, तो वो एक यदि फ्रेंचाइजी प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो जो उसके एग्जिस्टिंग जो मैनेजर्स है, रेप्यूटेड मैनेजरियल स्किल्स हैं, मैनेजरियल पर्सन हैं, वो प्रोवाइड करेंगे, गाइडेंस करेंगे. किस जो फ्रेंचाइजर बिजनेस है वो गाइड करेंगे फ्रेंचाइजी को. तो बेसिकली जो यहाँ पे मैनेजमेंट एक्सपर्टीज है वो हमें रिसीव होती है. ऐसा नहीं कि यदि हम अपना न्यू बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हम खुद धीरे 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 एक्वायर करेंगे मैनेजमेंट एक्सपर्टीज. यहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस है और वो फ्रेंचाइजर यदि फ्रेंचाइजी प्रोवाइड करेगा तो मैनेजरियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करेगा. Each new franchisee is often required to take a training program from the aspect of operating the franchisee. This training could be included classes in the accounting, personnel management, marketing, production, etc. तो बेसिकली इस सबसे रिलेटेड ट्रेनिंग है वो एक फ्रेंचाइजर प्रोवाइड करेगा फ्रेंचाइजी को, ताकि वो सिमिलर, बिल्कुल सिमिलर बिजनेस क्या कर सके, ऑपरेट कर सके. जस्ट लाइक मैकडोनाल्ड का एग्जांपल यहाँ पे गिवन है. तो मैकडोनाल्ड में आप देखेंगे कहीं पे भी चल जाओ, कंट्री में, वर्ल्ड में, वो ही सिमिलर प्रोडक्ट, वो ही सिमिलर क्वालिटी, वो ही सिमिलर प्राइजेस, सब कुछ वो ही रहेंगी. तो किस तरीके से वो सिमिलैरिटी मेंटेन रहती है, विद द हेल्प ऑफ दीज मैनेजमेंट एक्सपर्टीज, विद द हेल्प ऑफ दीज मैनेजमेंट ट्रेनिंग. एग्जांपल गिवन है, मैकडोनाल्ड फॉर एग्जांपल रिक्वायर ऑल इट्स फ्रेंचाइजीज टू स्पेंड टाइम एट इट्स स्कूल वेयर एवरीवन टेक क्लासेस इन दीज एरियाज. इन एडिशन सम फ्रेंचाइजर रिक्वायर देयर न्यू फ्रेंचाइजी टू एक्चुअली वर्क विद एन एग्जिस्टिंग फ्रेंचाइजी ओनर और एट ए कंपनी ओन्ड स्टोर of facility to get on the job training. Once the franchisee has been started, most franchisers will offer managerial assistance on the basis of need. Jaisi requirement hai uske according bhi jo franchisers hai wo kya karte hain, training provide karte hain. Is it clear? Toll-free numbers are also available so that the franchisee can ask questions anytime. Local offices for the larger franchisees continually visit the local franchisees to offer advice and keep the owners informed of new development. Is it clear? The training and education offered is actually an important criteria that the entrepreneur should consider in evaluating any franchisee opportunity. If the assistance in startup is not good, the entrepreneur should probably look elsewhere for opportunities unless he or she already has extensive experience in the field. Is it clear? तो फर्स्ट वन जो यहाँ पे क्लियर हुआ वो है प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस. दैट मीन्स हमें ऑलरेडी जो एस्टैब्लिश रेप्यूटेड प्रोडक्ट हमें मिलेगा तो हमें उसको स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच नहीं करना पड़ेगा. सेकंड है मैनेजमेंट एक्सपर्टीज. दैट मीन्स फ्रेंचाइजर टाइमली मैनेजमेंट असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, वेरियस ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा ताकि हम बिजनेस को स्मूथली रन कर सके. थर्ड वन है कैपिटल रिक्वायरमेंट. यदि हम हमारा खुद का बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हमारे को कैपिटल रिक्वायरमेंट इन कंपैरेटिव टू फ्रेंचाइजी बिजनेस बहुत ज़्यादा रहेगी, जबकि हम देखेंगे कि यहाँ पे कैपिटल रिक्वायरमेंट कम होती है. और उसके अलावा यदि कैपिटल रिक्वायरमेंट है भी तो मैक्सिमम कैपिटल जो है वो फ्रेंचाइजर के द्वारा प्रोवाइड की जाती है फॉर स्टार्टअप ऑफ ए बिजनेस. द फ्रेंचाइजी ऑफर्स एन अपॉर्चुनिटी टू स्टार्ट ए न्यू वेंचर विद अपफ्रंट सपोर्ट दैट कुड सेव द एंटरप्रेन्योर सिग्निफिकेंट टाइम एंड पॉसिबली कैपिटल. सम फ्रेंचाइजर्स conduct location analysis, market research of that area,
might include the assessment of traffic, demographics, business condition and competition. In some cases, a franchisor also finance the initial investment to start the franchise operation. The initial capital required to purchase a franchisee generally reflect a fee for the franchisee, construction cost and the purchase of equipment. Is it clear? So the initial capital required to purchase a franchisee generally reflect a fee for the franchisee. तो जो इनिशियल कैपिटल है वो भी कौन प्रोवाइड कर देता है? मोस्टली केसेस में फ्रेंचाइजर प्रोवाइड कर देता है और फ्रेंचाइजी धीरे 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 एज ए जो रॉयल्टी है उसके थ्रू वो फी जो इन्वेस्टमेंट है जो फ्रेंचाइजर ने किया है वो उनको रिटर्न भी कर देता है. इज इट क्लियर? नेक्स्ट हम जाते हैं नॉलेज ऑफ द मार्केट. यदि हमने न्यू बिजनेस स्टार्ट किया है तो हम हमारे एक्सपीरियंस से हम देखेंगे कि है ना हमें क्या प्रोडक्ट सेल करना चाहिए, किस तरीके से करना चाहिए. लेकिन फ्रेंचाइजर में क्या होगा, फ्रेंचाइजिंग के अंदर फ्रेंचाइजर को मार्केट की पूरी नॉलेज होगी तो वो उस नॉलेज के बेसिस पे फ्रेंचाइजी को गाइड कर सकता है कि हाँ ऐसे करना है, इस तरीके से नहीं करना है, ऐसे करने से प्रोडक्ट की सेल ज्यादा होगी. तो मार्केट नॉलेज फ्रेंचाइजर प्रोवाइड करता है. एनी एस्टेब्लिश फ्रेंचाइजी बिजनेस ऑफर्स the entrepreneur's year of experience in the business and knowledge of the market. This knowledge is usually reflect in a plan offered to the franchisee that details the profile of the target customer and the strategies that should be implemented once in the operation has begun. That means jo फ्रेंचाइजर जो बिजनेस प्लान बनाएगा उस फ्रेंचाइजी बिजनेस के लिए तो उसके बारे में सब जो मार्केट कंडीशंस है उसके बारे में वो सब चीजें उसमें मेंशन करेगा. तो उससे जो फ्रेंचाइजी है उसको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी. मोस्ट फ्रेंचाइजर कॉन्स्टेंटली इवेल्युएट मार्केट कंडीशन एंड डिटरमाइन द मोस्ट इफेक्टिव स्ट्रेटेजी टू कम्युनिकेट द फ्रेंचाइजीज. Newsletters and other publications that reflect new ideas and development in the overall market are continually sent to the franchisee. So that means यदि कोई भी information उनको receive होती है franchisor को तो सारी information franchisor franchisee को provide करेगा. Is it clear? Next है operating and structural control. ऑपरेटिंग एंड स्ट्रक्चर कंट्रोल आप देखेंगे कि जो ऑपरेशन है और जो उससे रिलेटेड जो भी फ्रेंचाइजिंग है उसका ओवरऑल कंट्रोल की बात करें तो एक तरीके से पूरा कंट्रोल एंटरप्रेन्योर रखता है. कोई भी प्रॉब्लम्स होते हैं तो वो एंटरप्रेन्योर उनको सॉल्व करने की कोशिश करता है. Two problems that many entrepreneurs have in starting a new venture are maintaining quality control of product and service and establish effective managerial control. The franchisor, particularly in the food business, identify purveyors and suppliers that meet the quality standards established. तो जो फ्रेंचाइजर है वो ही फाइंड आउट करता है कि कौन सप्लायर्स है जो हमको क्वालिटी गुड्स प्रोवाइड कर दे सकते हैं. इन सम इंस्टेंसेस सप्लाईज आर एक्चुअली प्रोवाइडेड बाय द फ्रेंचाइजर. तो सप्लाई कुछ केसेस में कौन प्रोवाइड करता है? फ्रेंचाइजर प्रोवाइड करता है. तो जो बेसिकली क्वालिटी स्टैंडर्ड की बात करें तो वो ताकि वो क्वालिटी मेंटेन रहे. स्टैंडर्डाइजेशन इन द सप्लाईज प्रोडक्ट एंड सर्विसेज प्रोवाइड हेल्प्स एंश्योर दैट द एंटरप्रेन्योर विल मेंटेन क्वालिटी स्टैंडर्ड दैट आर सो इम्पोर्टेंट. स्टैंडर्डाइजेशन ऑल्सो सपोर्ट ए कंसिस्टेंट इमेज ऑन विच द फ्रेंचाइजी बिजनेस डिपेंड्स फॉर एक्सपेंशन. तो हम देख रहे हैं कि जो स्टैंडर्डाइजेशन है जो सप्लाई सिमिलर हो, जो सिमिलर प्रोडक्ट मार्केट को प्रोवाइड करे, सिमिलर सर्विसेज मार्केट में प्रोवाइड करें. तो हम देखते हैं कि कुछ बिजनेसेस होते हैं उनमें सप्लाई भी एक फ्रेंचाइजर करता है ताकि, और कुछ कुछ बिजनेसेस में वो पहले से चेक करते हैं जो भी हमारे सप्लायर्स होते हैं ताकि वो क्वालिटी वो ही मेंटेन रहे, कोई क्वालिटी में वेरिएशन ना ही आए. स्टैंडर्डाइजेशन ऑल्सो सपोर्ट ए कंसिस्टेंट इमेज ऑन विच द फ्रेंचाइजी बिजनेस डिपेंड्स फॉर एक्सपेंशन. नेक्स्ट है एडमिनिस्ट्रेटिव. नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है
एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल्स अनयूजली इन्वॉल्व फाइनेंशियल डिसीजंस रिलेटेड टू कॉस्ट इन्वेंट्री एंड कैश फ्लो एंड पर्सनल इश्यूज सच एज क्राइटेरिया फॉर हायरिंग फायरिंग शेड्यूलिंग ट्रेनिंग टू इंश्योर कंसिस्टेंट सर्विसेज टू द कस्टमर दीज कंट्रोल्स आर यूजली आउटलाइंड इन मैनुअल अप्लाइड टू द फ्रेंचाइजी अपॉन कंप्लीशन ऑफ फ्रेंचाइजी डील. इज इट क्लियर? तो यहाँ पे बोला है जो एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल है या जो एम्प्लॉय से रिलेटेड अपॉइंटमेंट वगैरह है सारी जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो भी क्या करते हैं एक फ्रेंचाइजर के द्वारा डिसाइडेड होती है. तो बेसिकली इन सब के काम क्या होता है कि जो ऑपरेटिंग और स्ट्रक्चर कंट्रोल है वो यहाँ पे हम मेंटेन कर सकते हैं, बिल्कुल एग्जिस्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सेम लेवल पे हम मेंटेन रख सकते हैं. तो स्टूडेंट यहाँ पे अपन यहाँ पे रीड कर रहे हैं ऑल्दो ऑल द अबव आर एडवांटेजेस टू द फ्रेंचाइजी दे आल्सो रिप्रेजेंट इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक कंसीडरेशन फॉर एन एंटरप्रेन्योर हु इज कंसीडरिंग ग्रोइंग द बिजनेस बाय सेलिंग फ्रेंचाइजीज सिंस देयर आर सो मेनी फ्रेंचाइजीज ऑप्शन अवेलेबल फॉर एन एंटरप्रेन्योर द फ्रेंचाइजर विल नीड टू ऑफर ऑल द अबव सर्विसेज इन ऑर्डर टू सक्सीड इन द सेल ऑफ फ्रेंचाइजीज. One of the reason for the success of such franchises as McDonald's, Burger King, KFC, Boston Market, Subway, Midas, Jiffy Lube, Holiday Inn, Mailboxes, Merry Maids is that all these firms have established an excellent franchise system that effectively provide the necessary services to the franchisee. Is it clear? सो स्टूडेंट यहाँ पे मेरा ये वाला वीडियो कंप्लीट हो गया है. ये जो टॉपिक है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है. अभी तक हमने देखा वो इस टॉपिक के अंदर इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि वेरियस टाइप ऑफ फ्रेंचाइजीज जो अवेलेबल है उसके अलावा हाउ फ्रेंचाइजी हेल्प स्टार्टअप्स और जो लास्ट टॉपिक हमने जो इस वीडियो के अंदर लर्न किया वो है एडवांटेजेस टू द फ्रेंचाइजी what advantages to the franchisee of franchisor agreement. Student, in the next video we will learn about the advantages of franchising to the franchisor. That means franchisor ko kya kya benefit receive honge yadi wo franchising agreement karta hai, ek franchising agreement mein involve hota hai to usko kya kya benefit receive honge. Student, jo aaj ka task hai aapka wo hai aapko नोट्स प्रिपेयर करने हैं और इफ यू हैव एनी डाउट देन प्लीज आस्क मी इन ऑनलाइन वीडियो क्लासेस. इज इट ओके?